Good morning everyone. Today we are going to start a new session, and that is word processor. Word processor is what? Basically, it is an application software which is capable of creating, editing, saving and printing documents. A word processor should never be confused with a text editor and such as Notepad, which only allow us to create and edit plain text. Whereas while using a word processor, you can make changes and illustrate the text. Now, in this session, we are going to cover certain topics, and they are modifying layout of a paragraph, managing headers, managing footers, managing styles, document template, working with page and section break, applying character formats, insert graphical object in illustrations, inserting objects, and last is how to insert shape, symbol and special character. The advent of word processor has overcome all the limitations of typewriter. So here are some features of word processor, and they are: it is very easy and speedy. Second, it has editing feature. Thirdly, we can say it has formatting features, then the storage feature, printing feature, and the most important, it has what? A mail merge feature. Before starting this session, I let you people know that MS Word Processor is basically an application. It is an application of what? A software. And that software is known as MS Office. MS Office include many more applications, and they are Excel, PowerPoint, Access, and the Word. Let us start with our session number one, and that is modifying layout of a paragraph. Modifying का मतलब क्या होता है कि एक paragraph को arrange करना. मैं आपको एक example दिखाती हूँ. पहले आप उसे देखेंगे कि जहाँ पे मैंने एक lengthy text को type किया. This is an example here. What I have did, I have written a lengthy paragraph. और ये अच्छे से इसका layout भी मैंने frame नहीं किया है. Now see another example. See, compare this slide with the prior slide. What you will notice, in this slide whatever the information is available, it is available in a very good manner, and it is possible only with the help of layout. Our next session is managing headers. Headers are text or images included at the top of the page. They usually contain important information such as company name, department name, logo of a company, page number, name of the author, etc. separated from the work or actual document area. अब ये headers क्या होते हैं? Headers basically आपके document के above में अवेलेबल होते हैं, मतलब कि टॉप ऑफ द पेज में. वो कुछ भी हो सकता है, या तो आपके स्कूल का नाम, या किसी कंपनी का नाम, या किसी पर्टिकुलर कंपनी का लोगो, या आप पेज नंबर भी ऐड कर सकते हैं एज अ हेडर, या तो कोई, अगर आप कोई बुक प्रिंट कर रहे हैं तो किसी ऑथर का नाम. तो बेसिकली हेडर्स कहाँ अवेलेबल होते हैं? एट द टॉप ऑफ द डॉक्यूमेंट. नाउ वी विल लर्न हाउ टू वर्क विद हेडर्स और how we can apply headers in our document. First of all, what we'll have to do? We'll have to open the document, and that is word processor. Afterwards, कहाँ जाएंगे हम? Insert tab में. Insert tab आपको menu bar में provide किया जाता है. Insert tab में जाके आपके पास एक option होगा headers and footer group. जब आप insert tab के headers and footer group में जाएंगे, वहाँ पे आप हेडर ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके पास एक लिस्ट आएगी प्री डिफाइंड हेडर्स की. उन पर्टिकुलर लिस्ट में से आप कोई भी एक हेडर सेलेक्ट कर सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली.
Now, our next topic is how to manage footers. Footers are also maybe text or image that is included at the bottom of the page. As the headers are included where? At the top of the page. And your footers are included where? At the bottom of the page. And may it repeat the page of the document. What is the procedure of creating a footer? It is just similar as we have followed while creating headers. For example, if we wanted to create a textbook, what you can include? You can include the name of the text using the headers. And if you want to insert the page number, at that point you can use what? You can use footers. So this made your document look more neat and organized. Now, how to insert footers in your document? Again, we'll have to follow the same step. First of all, we'll have to open the document. Then we'll have to go where? Insert tab. And insert tab कहाँ मिलता है आपको? Menu bar में. वही insert tab पे जाके आप again headers and footers group में जाएंगे. जहाँ से आपने headers select किया था, वहीं पे आपको footers भी provide किया जाएगा. Footers पे आप click करेंगे, आपके पास जितने भी predefined footers हैं आपके word में, वो आपके सामने available हो जाएंगे. उस particular list में से आप कोई भी footer अपने accordingly choose कर सकते हैं. At last, header is what? It include at the top of the page, and footers are what? It include at the bottom of the page. And from where we get it? We'll get it from the insert tab, headers and footer group. Now, our next topic is managing styles. अब ये styles क्या होते हैं? जैसे हम कुछ भी लिखते हैं और उस रिटन टेक्स्ट को हमने एक मतलब कि उसमें इफ़ेक्ट्स डालने हैं, या हम चाहते हैं कि जो भी हमने लिखा है वो मतलब आप अट्रैक्ट करें वर्ड्स, तो हम क्या प्रोवाइड करते हैं अपने टेक्स्ट पर्टिकुलर कंटेंट को? स्टाइल्स. सो स्टाइल्स और स्टाइल सेट्स, दीज आर ऑल्सो प्री डिफाइंड और यू कैन से कस्टमाइज ऑप्शन. It is basically used for creating good-looking professional document with least efforts. मतलब हमें इसमें efforts लगाने की ज़रूरत नहीं है. इसमें already वो क्या हो रखे हैं? Predefined हो रखे हैं. हमें क्या करना है? Simply उसे select करना है. So you can find a number of styles available within word processor that can be applied to a document. आपको बहुत सारे predefined styles provide किए गए हैं. कहाँ पे? वर्ड एप्लीकेशन में. आपको सिंपली उस स्टाइल को सेलेक्ट करना है. सबसे पहले तो आप कंटेंट को सेलेक्ट करेंगे, फिर स्टाइल कोई भी अप्लाई करेंगे. तो जब आप अप्लाई करेंगे स्टाइल, तो वो पर्टिकुलर स्टाइल आपके टेक्स्ट को कन्वर्ट कर देगा. अब ये पॉइंट आता है कि हम स्टाइल्स अप्लाई करेंगे कहाँ से. जैसे हमने हेडर्स एंड फुटर्स अप्लाई किया फ्रॉम वेयर? इंसर्ट टैब. ऐसे ही आप स्टाइल्स अप्लाई करेंगे होम टैब में. ये टैब्स बेसिकली आपको कहाँ मिलते हैं? मेन्यू बार में. सो अगेन द वेरी फर्स्ट स्टेप इज़ वॉट? वील हैव टू ओपन द वर्ड डॉक्यूमेंट एंड टू व्यू लिस्ट ऑफ स्टाइल्स लोकेटेड द स्टाइल ग्रुप अंडर द होम टैब. होम टैब की स्टाइल ग्रुप में हम जाएंगे और वहाँ से हमें डिफरेंट स्टाइल्स प्रोवाइड किए जाते हैं. If you would like to view the list of style sets available, you have to point to style set under change style option. Again, a drop-down list will appear. From there, select any of the style listed by clicking. The entire document will change with that particular style or color automatically. Now, next is document templates. अब ये templates क्या होते हैं? टैम्पलेट्स बेसिकली प्री डिफाइंड फॉर्मेट होता है. इट इज़ वॉट? इट्स अ प्री डिफाइंड फॉर्मेट. इन दिस वी नो नीड टू क्रिएट अ न्यू डॉक्यूमेंट. हमारे पास एक ऑलरेडी प्री डिफाइंड फॉर्मेट होता है, हमें सिंपली उसमें क्या करनी होती है? एडिटिंग. सो टैम्पलेट्स और डॉक्यूमेंट टैम्पलेट्स, इट रेफर्स टू वॉट? इट्स अ सैम्पल फिल इन द ब्लैंक्स डॉक्यूमेंट दैट कैन हेल्प इन सेविंग योर टाइम. यूजली टैम्पलेट्स आर कस्टमाइज डॉक्यूमेंट, may have sample content, themes, etc. For example, if you want to create your resume, you can use resume templates and modify only the section that is required and other section will remain same. That means
कि अगर आपने रिज्यूम बनाना है तो आपने कौन सा टेम्पलेट लिया, रिज्यूम टेम्पलेट। उसमें ऑलरेडी सब कुछ पहले से डिफाइंड है, आप उसमें जहाँ जहाँ चेंजेस करना चाहते हैं वो सेलेक्ट करिए, बाकी आप क्या कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं। इससे क्या हुआ, आपका टाइम भी सेव हुआ, इज़ इट राइट। डॉक्यूमेंट टेम्पलेट्स ऑलरेडी MS वर्ड में डिफाइंड होते हैं, बट अगर आपको जो डिफाइंड टेम्पलेट है वो आपकी रिक्वायरमेंट को मैच नहीं करता, तो आप क्या कर सकते हैं, कुछ पर्टिकुलर वेबसाइट्स प्रोवाइड है आपको, उन वेबसाइट्स का यूज़ करके आप टेम्पलेट्स को डाउनलोड भी कर सकते हैं। एंड व्हाट आर दे, office.microsoft.com, www.thepapermillstore.com, openoffice.blog.com, www.docstock.com. You can visit the above mentioned websites to search, download and use a template that suits your need. Now our next session is working with page and section break. Page and section break are basically used to separate the document. जैसे मैंने कि बहुत बड़ा text लिखा, जैसे मैंने आपको first example दिखाया था, जहाँ पे मैंने lengthy text लिखा था, वो एक ही पेज में था और उसमें कुछ भी क्या थे, बीच में गैप्स नहीं थे, तो वो कंटेंट आपका, वो लेआउट इतना ब्यूटीफुली नहीं मेंशन कर पा रहा था। तो अगर हमें अपने कंटेंट को ब्यूटीफुली बनाना है, अट्रैक्टिव बनाना है, तो हमें पेज और सेक्शन ब्रेक्स अप्लाई करने पड़ते हैं। इफ़ यू वुड लाइक टू स्टार्ट अ न्यू पेज इन योर डॉक्यूमेंट, व्हाट यू कैन यूज़, यू कैन यूज़ अ पेज ब्रेक। जैसे कि आपने कुछ कंटेंट लिखा और आप चाहते हो कि अब मेरा आगे का कंटेंट न्यू पेज में अपीयर हो, तो आप क्या कर सकते हो, जहाँ से कंटेंट आपको नेक्स्ट पेज पे चाहिए वहाँ पे आप पेज ब्रेक अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि एक डिफरेंट सेक्शन में प्रोवाइड हो, तो आप वहाँ से उस पर्टिकुलर कंटेंट को सेक्शन ब्रेक अप्लाई कर सकते हैं। इफ़ यू वॉन्ट टू वर्क विद ब्रेक्स, अगेन विल हैव टू ओपन वॉट डॉक्यूमेंट, दैट इज़ वर्ड प्रोसेसर। ओके, after opening that we'll have to type the content, and if we need another fresh page we'll have to choose what I told you, page break, and from where we get it, page layout tab। अभी तक हमने क्या करा था, headers and footers हमने कहाँ से insert करे थे, insert tab से। हमने managing styles कहाँ से करा, home tab से। now हम अब क्या कर रहे हैं, ब्रेक सप्लाई कर रहे हैं, तो ये आपको कौन से टैब में मिलेगा, पेज लेआउट टैब में। और मैं आपको बार बार बता रही हूँ टैब्स कहाँ होते हैं आपके मेन्यू बार में। आपको कुछ नहीं करना, यू विल हैव टू क्लिक वेयर ऑन द पेज लेआउट टैब, देन क्लिक द ऑप्शन ब्रेक्स इन द पेज सेटअप ग्रुप। अगेन आपके सामने एक ड्रॉप डाउन लिस्ट अपीयर होगी विद डिफरेंट टाइप्स ऑफ ब्रेक, एंड एक्सप्लेनेशन इज गिवन फॉर ईच टाइप ऑफ पेज और द सेक्शन ब्रेक ओवर देयर। नाउ अप्लाइंग करेक्टर फॉर्मेट्स। अब करेक्टर फॉर्मेट्स क्या होता है, जब हम कंटेंट को लिखते हैं उसको लिखने का डिफरेंट स्टाइल, मतलब कि कुछ टेक्स्ट हम बड़ा लिखना चाहते हैं, कुछ टेक्स्ट हम छोटा लिखना चाहते हैं, कुछ टेक्स्ट में हम स्ट्राइक थ्रू अप्लाई करना चाहते हैं, ठीक है, किसी का फॉन्ट फेस चेंज करना चाहते हैं, या सुपरस्क्रिप्ट या सबस्क्रिप्ट अप्लाई करना चाहते हैं, तो ये सब किसके अंडर आता है, करेक्टर फॉर्मेट्स। मतलब कि जो भी हमने लिखा है करेक्टर, उसमें कुछ चेंजेस करना, दैट इज़ अ करेक्टर फॉर्मेट। सो इफ़ यू आर क्रिएटिंग अ टेक्स्ट बुक विथ साइंटिफिक कंटेंट, व्हाट यू नीड, यू नीड अ स्पेशल फॉर्मेटिंग फॉर स्पेशल करेक्टर्स। सो करेक्टर फॉर्मेट्स कैन बी अप्लाइड टू अ सिंगल करेक्टर और अ वर्ड। अब जरूरी नहीं है कि हम पूरे डॉक्यूमेंट में करेक्टर फॉर्मेट अप्लाई करें, हमारे को नीड्स के अकॉर्डिंगली, अगर एक वर्ड को चेंज करना है तो उस वर्ड को सेलेक्ट करेंगे, एक सेंटेंस को सेलेक्ट चेंज करना है तो एक सेंटेंस को सेलेक्ट करेंगे, अगर हमें पूरे डॉक्यूमेंट को चेंज करना है तो हम पूरे डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर आपको कुछ करेक्टर फॉर्मेट्स प्रोवाइड हैं, एंड दैट इज़ फॉन्ट फेस, फॉन्ट साइज, ग्रो फॉन्ट, श्रिंक फॉन्ट, स्ट्राइक थ्रू, सबस्क्रिप्ट, सुपरस्क्रिप्ट। लेट अस डिस्कस ऑल दिस करेक्टर फॉर्मेट वन बाय वन। फर्स्ट इज़ फॉन्ट फेस। जब हम क्या करते हैं, फॉन्ट फेस चेंज करना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, टेक्स्ट को सेलेक्ट करना पड़ेगा। सेलेक्ट करने के बाद हम कहाँ जाएंगे, फॉन्ट नेम पे क्लिक करेंगे। जैसे हम फॉन्ट नेम पे क्लिक करते हैं तो हमारे पास डिफरेंट फॉन्ट नेम्स आ जाएंगे, डिफरेंट स्टाइल्स ग्रुप्स आ जाएंगे, उसमें से हम अपने नीड्स के अकॉर्डिंगली सेलेक्ट कर लेंगे। नाउ द फॉन्ट साइज़।
फॉन्ट साइज़ मतलब कि जो हमने करेक्टर लिखा है उसका साइज़ इंक्रीज़ करना या डिक्रीज़ करना। उसके लिए भी हमें क्या करना पड़ेगा, पहले टेक्स्ट को सेलेक्ट करना पड़ेगा। आफ्टर सेलेक्टिंग द टेक्स्ट यू नीड टू क्लिक वेयर ऑन द फॉन्ट साइज़। फॉन्ट साइज़ आपका 2, 4, 6, 8, 24, 32, up to 72 आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। नाउ व्हाट ग्रो फॉन्ट एंड श्रिंक फॉन्ट। ग्रो मतलब कि बड़ा करना, श्रिंक मतलब कि छोटा करना। ग्रो फॉन्ट का आपका सिंबल क्या है, एक कैपिटल ए बना होगा वहाँ पे, और श्रिंक फॉन्ट का कैपिटल ए के जस्ट एडजेसेंट एक स्मॉल ए बना होगा। तो ग्रो फॉन्ट अगर हमने करना है तो हम अगेन क्या करेंगे, अपने टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद फॉन्ट ग्रुप में जाएंगे और उस ग्रो फॉन्ट बटन पे क्लिक करेंगे तो हमारा टेक्स्ट क्या होगा, इंक्रीज़ होता चला जाएगा। अगर हमें श्रिंक करना है, अगेन हम टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे, फॉन्ट ग्रुप में जाएंगे और वहाँ पे श्रिंक फॉन्ट पे जब हम क्लिक करते जाएंगे तो हम क्या नोटिस करेंगे, हमारा टेक्स्ट क्या होता जा रहा है, डिक्रीज़ होता जा रहा है। अनदर इज़ स्ट्राइक थ्रू। स्ट्राइक थ्रू बेसिकली क्या करता है, एक हॉरिजॉन्टल ड्रॉ कर देता है लाइन, किसके, आपके टेक्स्ट पे जो आपने सेलेक्ट कर रखा है। तो उसके लिए भी हमें क्या करना पड़ेगा, पहले तो टेक्स्ट को सेलेक्ट करना पड़ेगा, अगेन फॉन्ट ग्रुप में जाएंगे। ये सारे ऑप्शन हमें फॉन्ट ग्रुप में मिलेंगे और ये होम टैब में प्रोवाइड किए जाते हैं आपको। जैसे आप स्ट्राइक थ्रू पे क्लिक करेंगे तो जितना भी कंटेंट आपने सेलेक्ट कर रखा है उस पर्टिकुलर कंटेंट के ऊपर एक हॉरिजॉन्टल लाइन अपने आप ड्रॉ हो जाएगी, दैट इज़ अ स्ट्राइक थ्रू। नाउ द सुपरस्क्रिप्ट एंड द सबस्क्रिप्ट। अगर हम सब की बात करें, सबस्क्रिप्ट मतलब कि थोड़ा सा नीचे, एक पर्टिकुलर कंटेंट अनदर कंटेंट से थोड़ा सा नीचे एंटर किया जाता है। जैसे आप लिखते हैं H2O, आपने नोटिस किया होगा H2O में जो 2 है वो H और O से थोड़ा सा नीचे लिखा जाता है। तो ये कैसे हम लिख सकते हैं, बाई यूजिंग वॉट, सबस्क्रिप्ट। हमें कुछ नहीं करना, हमें वो 2 को सेलेक्ट करना है, फॉन्ट ग्रुप में जाना है और सबस्क्रिप्ट को क्लिक करना है, दैट्स इट। नाउ द सुपरस्क्रिप्ट। सुपरस्क्रिप्ट में क्या होता है, कंटेंट जो होता है वो थोड़ा सा अबव चला जाता है अनदर टेक्स्ट से। जैसे आपने लिखा टेंथ का टी एच जो है वो थोड़ा सा अबव जाता है, आपको कुछ नहीं करना, अगेन यू हैव टू सेलेक्ट टी एच एंड देन गो टू द फॉन्ट ग्रुप एंड सेलेक्ट वॉट, सुपरस्क्रिप्ट। अब अनदर टॉपिक आता है हमारे सामने, क्लियर फॉर्मेटिंग। अब जैसे हमने इतनी सारी फॉर्मेटिंग अप्लाई करी और हम चाहते हैं हमारा कंटेंट दोबारा से बिल्कुल वैसे ही हो जैसे नॉर्मली हम रिटर्न करते हैं, तो हम क्लियर फॉर्मेटिंग अप्लाई कर सकते हैं। अगर हमने क्लियर फॉर्मेटिंग अप्लाई करा है तो जो भी हमने अप्लाई करा था पहले, बोल्ड हो गया, इटैलिक हो गया, अंडरलाइन हो गया, सुपरस्क्रिप्ट हो गया, या फॉन्ट फेस चेंज करा या फॉन्ट साइज करा, तो वो पर्टिकुलर सिलेक्टेड टेक्स्ट में से वो क्लियर कर देगा फॉर्मेटिंग, मतलब वो फॉर्मेटिंग हटा देगा। टू रिमूव द करेक्टर फॉर्मेटिंग विल हैव टू अगेन सेलेक्ट द टेक्स्ट, और ये आपको कहाँ मिलेगा, फॉन्ट ग्रुप में ही। नाउ टेक्स्ट हाईलाइटेड कलर। जैसे कि आपने कुछ कंटेंट लिखा है और उसका बैकग्राउंड प्रॉपर कलरफुल बनाना है आपको, तो आप क्या सेलेक्ट करेंगे, टेक्स्ट हाईलाइटेड कलर। यूजिंग दिस ऑप्शन यू कैन चेंज द बैकग्राउंड कलर। टू डू सो यू हैव टू सेलेक्ट द टेक्स्ट देन क्लिक ऑन द आइकन फ्रॉम वेयर, फॉन्ट ग्रुप। ये जितने भी हम करेक्टर फॉर्मेट्स हम जो एक्सप्लेन कर रहे हैं आपको या हम लोग जो डिस्कस कर रहे हैं ये आपको फॉन्ट ग्रुप में मिलेंगे। यू कैन चूज द बैकग्राउंड कलर बाय क्लिकिंग ऑन ड्रॉप डाउन एरो ऑन द आइकन। आपको एक कलर प्लेट मिलेगी, जौन सी भी कलर प्लेट, उस कलर प्लेट में से जौन सा भी कलर आपको सेलेक्ट करना है एज अ बैकग्राउंड आप वहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। द लास्ट करेक्टर फॉर्मेट इज़ फॉन्ट कलर। फॉन्ट क्या होता है, जो हमने टेक्स्ट लिखा है, जो लिखा हुआ टेक्स्ट है अगर हमें उसे कलरफुल बनाना है तो हम क्या यूज़ करेंगे, फॉन्ट कलर। यूजिंग दिस ऑप्शन टू चेंज द कलर ऑफ द टेक्स्ट, टू डू सो अगेन कुछ भी अप्लाई करने के लिए हमें टेक्स्ट को सेलेक्ट करना पड़ेगा, फॉन्ट ग्रुप में जाना पड़ेगा और वहाँ से हम क्या सेलेक्ट कर सकते हैं, फॉन्ट कलर। नाउ आर अनदर टॉपिक इज चेंज केस। जैसे कि हमने अपना कंटेंट लिखा, अब हम चाहते हैं कि हमारा जो कंटेंट है उसका पहला लेटर कैपिटल हो जाए बाकी स्मॉल रहे, या हम चाहते हैं जो भी हमने कंटेंट लिखा है सारा का सारा कंटेंट कैपिटल लेटर में चला जाए, या हम चाहते हैं कि जो भी हमने कंटेंट लिखा है सारा का सारा कंटेंट
लोअर केस में चला जाए, या अगर हम चाहते हैं कि फर्स्ट कैपिटल में जाए, सेकंड लेटर स्मॉल में जाए, फिर थर्ड कैपिटल में जाए और फोर्थ स्मॉल में जाए, तो उस चीज़ के लिए हम क्या अप्लाई करते हैं, चेंज केस। वर्ड प्रोसेसर हेल्प अस टू चेंज द टेक्स्ट केस, कैपिटल लेटर्स और स्मॉल लेटर्स। यू कैन ऑल्सो कैपिटलाइज ईच वर्ड इन द सेंटेंस एंड कैपिटलाइज स्टार्टिंग वर्ड, एंड दिस इज़ पॉसिबल ओनली विद द हेल्प ऑफ चेंज केस। और चेंज केस भी आपको कहाँ मिलेगा, फॉन्ट ग्रुप में। बेसिकली हमारे पास फाइव चेंज केसेस होते हैं। सबसे पहला टॉगल, सेंटेंस केस, लोअर केस, अपर केस एंड कैपिटलाइज ईच वर्ड। अगर हम टॉगल की बात करें, जैसे कि हमने कुछ पर्टिकुलर कंटेंट को सेलेक्ट कर रखा है और हम चेंज केस में गए और हमने वहाँ से टॉगल केस लिया, टॉगल केस क्या करेगा आपका, टॉगल केस बेसिकली जो आपका फर्स्ट लेटर है उसको क्या कर देगा, स्मॉल बना देगा और बाकी लेटर को वो कैपिटल लेटर में कन्वर्ट कर देगा। जैसे कि आपने लिखा कोई भी नेम, जैसे लिखा किप्स, के आई पी एस किप्स, तो आप किप्स पे टॉगल केस अप्लाई करते हैं तो के जो होगा वो आपका स्मॉल हो जाएगा और आई पी एस जो होगा वो कैपिटल लेटर में चला जाएगा। नाउ अनदर इज सेंटेंस केस। अगर हम सेंटेंस केस सेलेक्ट करते हैं तो सेंटेंस केस क्या होता है कि जो हमारा फर्स्ट लेटर होता है वो क्या होता है, कैपिटल हो जाता है और बाकी स्मॉल रहता है। तो ऑन सेलेक्टिंग दिस ऑप्शन फ्रॉम द ड्रॉप डाउन लिस्ट, द फर्स्ट कैरेक्टर इन द फर्स्ट वर्ड ऑफ द सेलेक्टेड सेंटेंस विल बी कन्वर्टेड टू कैपिटल और रेस्ट क्या रहेंगे, लोअर केस में। नाउ अनदर इज लोअर केस। अगर हमने लोअर केस लिया है तो वो जितना भी कंटेंट हमने लिखा हुआ है वो पूरा कंटेंट हमारा स्मॉल लेटर्स में कन्वर्ट हो जाएगा, और अगर हमने अपर केस सेलेक्ट करा है तो जितना भी कंटेंट हमने सेलेक्ट करा है वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, आपका अपर केस में, दैट मीन्स कैपिटल लेटर में। लास्ट है कैपिटलाइज ईच वर्ड। कैपिटलाइज ईच वर्ड नेम से ही समझ में आता है कि जितने भी वर्ड आपने एक पैराग्राफ में लिखे हैं उन वर्ड का पहला पहला, जैसे कि कोई भी मतलब आपने वर्ड लिखा है उस पर्टिकुलर वर्ड का फर्स्ट करेक्टर क्या हो जाएगा, अपर, और बाकी क्या हो जाएगा, लोअर। नाउ नेक्स्ट टॉपिक इज इंसर्ट ग्राफिकल ऑब्जेक्ट्स एंड इलस्ट्रेशन। मोस्ट वर्ड प्रोसेसर हैज सपोर्ट फॉर इंसर्टिंग इलस्ट्रेशंस। क्लिप आर्ट हो सकता है आपका, शेप्स हो सकते हैं, पिक्चर्स हो सकते हैं, चार्ट्स होते हैं, ये क्या है, ग्राफिकल ऑब्जेक्ट्स। क्लिप आर्ट जो है ये हमें क्या हेल्प करता है, हमारे डॉक्यूमेंट को कलरफुल और प्रेजेंटेबल बनाने में हेल्प करता है। क्लिप आर्ट्स क्या होती हैं, ये प्री डिफाइंड इमेजेस हैं जो हमारे डॉक्यूमेंट्स में ऑलरेडी अवेलेबल हैं। फॉर एग्जांपल आपने क्या करना है, आपने ग्रीटिंग कार्ड बनाना है अपने फ्रेंड्स के लिए, तो आप क्या यूज़ कर सकते हैं, क्लिप आर्ट। क्लिप आर्ट का यूज़ करके वहाँ पे आप बिलून्स, फ्लावर्स अपने मैसेजेस के साथ ऐड कर सकते हैं। बेसिकली हम क्लिप आर्ट गैलरी यूज़ करते हैं बिल्ट इन इमेजेस के लिए, ठीक है। यू कैन ऑल्सो, अगर हमने कोई पर्टिकुलर इमेज चाहिए जो हमारे क्लिप आर्ट में अवेलेबल नहीं है तो हम उस पर्टिकुलर इमेज को डाउनलोड भी कर सकते हैं, एंड फॉर डाउनलोडिंग दैट वी हैव सर्टेन वेबसाइट्स एंड दे आर www.openclipart.org, www.wpclipart.com, www.freeclipartnow.com and last is www.pdclipart.org. Now I will provide you certain steps to download clip art, or you can say you can insert clip art. आपको क्या करना है, सबसे पहले word document को open करना है। word document को open करने के बाद आप insert tab में जाएंगे। insert tab के illustration group में, insert tab के illustration group में आपको clip art option provide किया जाएगा। आप जैसे उसे क्लिक करेंगे आपके सामने एक विंडो अपीयर होगी, उस विंडो में आप जो भी सर्च करना चाह रहे हैं वो नेम लिखेंगे। नेम लिखने के बाद आप सर्च बटन पे क्लिक करेंगे और उससे रिलेटेड जितनी भी इमेजेस हैं वो सारी आपके सामने अपीयर हो जाएगी। आपको क्या करना है, उस पर्टिकुलर इमेज पे डबल क्लिक करना है और वो इमेज आपके डॉक्यूमेंट पे ऐड हो जाएगी। नाउ अनदर इज इंसर्टिंग ऑब्जेक्ट्स। अब आप कहेंगे ये अभी तो हमने करा इंसर्टिंग ऑब्जेक्ट्स, वो आपके ग्राफिकल ऑब्जेक्ट्स थे और ये आपके दूसरे ऑब्जेक्ट हैं। इस ऑब्जेक्ट को आप कह सकते हैं या तो कि कोई दूसरी एप्लीकेशन अगर हमने ऐड करनी है अपने वर्ड में,
In addition to the graphical image, to add a personal touch to the special message or illustrate a special features, you may want to embed sound files ऐड करनी है या actual files another software की ऐड करनी है, तो आप क्या यूज़ करेंगे? Insert objects. For example, अगर आपको कोई स्प्रेडशीट ऐड करनी है अपने वर्ड में या कोई PDF ऐड करनी है, जब आप वो चीज़ ऐड कर रहे हैं, दैट मीन्स यू आर इंसर्टिंग ऑब्जेक्ट. अगर आप क्लिप आर्ट शेप्स इंसर्ट कर रहे हैं, तो वो क्या आपका इंसर्टिंग ग्राफिकल ऑब्जेक्ट्स. इफ़ यू वॉन्ट टू इंसर्ट एन ऑब्जेक्ट, अगेन आपने वर्ड डॉक्यूमेंट पे उसको ओपन करना है, इंसर्ट टैब में जाना है. इंसर्ट टैब के बाद आपको क्लिक करना है ऑब्जेक्ट, ये टेक्स्ट सेक्शन में मिलेगा आपको. आपने क्या करना है, सेलेक्ट करना है क्रिएट फाइल टैब. क्रिएट ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे फाइल टैब से. अब क्या करेंगे आप, क्लिक ब्राउज एंड सेलेक्ट अ फाइल दैट यू वॉन्ट टू ऐड इन योर वर्ड. व्हाट यू हैव नोटिस, यू हैव नोटिस द डॉक्यूमेंट इज अवेलेबल विद इन योर वर्ड डॉक्यूमेंट. लास्ट टॉपिक ऑफ दिस यूनिट इज हाउ टू इंसर्ट शेप्स सिंबल्स स्पेशल करेक्टर्स. यू कैन इंसर्ट ऑब्जेक्ट्स दैट हैव डिफरेंट शेप्स, जैसे लाइन्स हो गए, जीमेट्रिक शेप्स हो गई, एरोज हो गए, इक्वेशंस हो गए, फ्लो चार्ट्स हो गए, कुछ बैनर्स हो गए, क्लाउड हो गए. कहाँ से? शेप ऑप्शन से. सबसे पहले हम क्या सीखेंगे, टू वर्क विद शेप्स. आपने क्या किया, एक डॉक्यूमेंट को ओपन करा. ओपन करने के बाद आप इंसर्ट टैब में गए. इंसर्ट टैब में ही आपको इलस्ट्रेशन ग्रुप में क्या मिलेगा, एक शेप ऑप्शन. जब आप शेप ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने प्री डिफाइंड मतलब कि जो वर्ड डॉक्यूमेंट में पहले से अवेलेबल है शेप्स, वो आपके सामने अपीयर हो जाएगी. आप उनमें से कोई भी शेप को सेलेक्ट करें, और सेलेक्ट करने के बाद जिस एरिया पे आपको वो शेप चाहिए वहाँ पे सिंपली माउस को क्लिक एंड ड्रैग करेंगे, तो वो शेप अपने आप वहाँ पे अपीयर हो जाएगी. एंड लास्ट, इफ़ यू वांट टू वर्क विद सिंबल्स और स्पेशल कैरेक्टर्स, वी हैव टू गो वेयर, इंसर्ट टैब. कौन से टैब में? इंसर्ट टैब में. वहाँ पे आपको सिंबल्स एक क्या मिलेगा, सिंबल ऑप्शन मिलेगा. कौन से ग्रुप में? सिंबल ग्रुप में. जैसे आप उसे सेलेक्ट करेंगे, आपके सामने एक बॉक्स अपीयर हो जाएगा जिसमें डिफरेंट डिफरेंट सिंबल्स आपके लिए अवेलेबल हैं. आपको जौन सा भी सिंबल ऐड करना है, उस सिंबल पे क्लिक करें और इंसर्ट करें. जैसे आप इंसर्ट बटन पे क्लिक करेंगे, वैसे ही वो सिंबल आपके डॉक्यूमेंट पे ऐड हो जाएगा. दैट्स इट फॉर टुडे. थैंक यू सो मच.